तो दोस्तों पहले हम आवाज़ सुनाएँगे और उसके बाद आप लोगों को बताएँगे कि कैसे हम आवाज़ को न जो नॉइज़ है वो नॉइज़ को हम कैंसल करते हैं। चलिए दोस्तों सिंपल सा ट्रिक है वो हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं इस वीडियो में। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों। आहाहा! क्या सुरीली आवाज़ है दोस्तों। ऐसे नॉइज़ आने पे ब्रेन कभी दिमाग काम नहीं करता है दोस्तों। तो ये जो हमारा एचपी लेज़र एमएपी 1188A प्रिंटर है, इसमें नॉइज़ आ रहा है बहुत सारा, कट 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 ऐसे नॉइज़ आ रहा है। तो पहले हम स्विच ऑफ कर लेते हैं और उसके बाद हमारे प्रिंटर को खोलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये जो लेज़र प्रिंटर है, ऐसे बहुत सारे प्रिंटरों में जो नॉइज़ का प्रॉब्लम आता है वो ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है कार्टिज के कारण। तो पहले हम कार्टिज को ही देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो पहले हम इसको खोल के, अभी जो हमारा ये कार्टिज है, कार्टिज को हम बाहर निकलेंगे। निकलने के बाद इसको थोड़ा साफ़ करेंगे। कैसे साफ़ करना है स्टेप बाय स्टेप हमने इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने की कोशिश किया है दोस्तों। तो प्रैक्टिकली जो कि है हम दिखाते हैं, थियोरेटिकली हम आके कोई भी बात नहीं करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो प्रैक्टिकली जो हम आप लोगों को दिखाएंगे, यहाँ पे आप देखिए प्रिंटर के अंदर काला काला हो गया है, क्योंकि ये जो हमारा इंक है, जो पाउडर है, रिफिलिंग करने के बाद हमारा जो पाउडर है वो पाउडर यहाँ पे लग गया है, इसलिए वो उसको भी हमको साफ़ करना है, ठीक है दोस्तों। अगर पॉसिबल है तो उसको भी साफ़ कर लेना है। तो पहले हम जो ये कार्टिज है, ये कार्टिज को साफ़ करेंगे। कैसे साफ़ करेंगे चलिए दोस्तों आप लोगों को हम इस वीडियो में दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो पहले आप देखिए ये लेफ़्ट साइड है, ये राइट साइड है, ठीक है। तो हम दोनों साइड को खोलेंगे। खुलने के बाद ऊपर का जो ढक्कन है वो ढक्कन को भी हम खोलने जा रहे हैं। तो पहले हम कोई भी एक स्क्रू ले लेते हैं। स्क्रू जो कि है हम ड्राइवर लेकर के, ये जो हमारा ढक्कन है, ये ढक्कन को बहुत सावधानी से खोलना पड़ेगा दोस्तों। अगर यहाँ पे हम सावधानी नहीं करेंगे तो हमारा जो कार्टिज है वो ख़राब भी हो सकता है। यहाँ पे देखिए काला काला हो चुका है, इसको भी हम साफ़ करेंगे, ठीक है। तो नीचे में आप व्हाइट पेपर ज़रूर ले लेना। ऐसा नहीं सिर्फ व्हाइट ही नहीं, अगर आप हो सके तो कोई भी साफ पेपर आप ले लीजिए। और यहाँ पे कोई भी नोकीली चीज़ें से जो हमने आप लोगों को वीडियो में दिखा रहा हूँ, ढक्कन को खोलना है, ठीक है दोस्तों। दोनों ढक्कन खोलने के बाद अभी आप देखिए हम जो कार्टिज है, कार्टिज को कैसे साफ़ करेंगे। सिंपल सा तरीका है दोस्तों, आसानी से हमने करके दिखाया है। तो आप अगर आप में अगर कॉन्फिडेंट है तो आप बिल्कुल कर सकते हो। यहाँ पे ये जो लॉक है, ये लॉक को थोड़ा तोड़ना पड़ेगा दोस्तों, लेकिन बाद में ये ऑटोमेटिक लग जाता है। दिक्कत वाला कोई बात नहीं है दोस्तों। हम आप लोगों को लगा के दिखाएंगे कैसे लगाना है, कैसे खोलना है, ठीक है। तो प्रिंटर रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड करके रखा है। कोई भी आप वीडियो उठा करके देखो, बिल्कुल आपको नॉलेज मिलने वाला है दोस्तों। इसलिए हमारे साथ हमेशा बनते रहिएगा। तो यहाँ पे हमने ये जो ढक्कन है, दोनों ढक्कन का जो लॉक था राइट लेफ्ट का, वो लॉक खोल दिया है। तो अंदर में देखिए कितना जाम हो चुका है। तो ये अंदर में जो पाउडर जाम हो चुका है, जो टोनर जो है हमारा वो जाम हो चुका है, इसीलिए हमारा प्रिंटर वैसे साउंड कर रहा है। अंदर जितना भी काला काला वो पाउडर है यानी कि टोनर है, सबको हमको रिमूव करना है, ठीक है दोस्तों। तो पहले हम मास्टर रोलर जो है उसको हम साफ़ कर लेते हैं। मास्टर रोलर को साफ़ करने के लिए अभी देखिए अब हम कैसे साफ़ करते हैं, ठीक है दोस्तों। दोनों को अच्छी तरह से धूल मिट्टी से हमको बसाना है और जितना भी अंदर गंदा है यानी कि गंदगी है उसको हम आसानी से साफ़ कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो पहले हम स्क्रू को खोल लेते हैं। तो दोनों साइड का स्क्रू खोलने के बाद अभी आप देखिए यहाँ पे जो मास्टर रोल है, वो मास्टर रोल में कितना काला लग चुका है दोस्तों। तो इसीलिए जो नॉइज़ है, वो नॉइज़ आने का कारण ये है। तो अभी हम इसको रिमूव करते हैं। रिमूव करने के बाद आप देखिए यहाँ पे कितना काला काला हो चुका है दोस्तों, देखिए। तो अभी हम ऐसे अगर साफ़ करेंगे ना तो ये बिल्कुल जो पहले वाला कलर था ओरिजिनल कलर में आ जाएगा। तो ये हमको एक साफ सुथरा कपड़ा ले करके इसको अच्छी तरह से कपड़े से इसको साफ़ करता है। लेकिन आप ध्यान रखिए, अगर जो कपड़ा आप यूज़ कर रहे हो उसमें धूल मिट्टी ना रहे। अगर धूल मिट्टी रहेगा तो स्क्रैच आ जाएगा, तो प्रिंटिंग में ख़राबी भी हो सकता है। तो इसीलिए इसको अच्छी तरह से आप कोई भी एक कपड़ा जो साफ़ है उस कपड़े से ऐसे साफ़ कर लीजिएगा। इसको साफ़ करने के बाद हम इसको फिर से इंस्टॉल करेंगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे क्योंकि और अंदर गंदगी है यानी कि टोनर लगा हुआ है, उसको भी हमको साफ़ करना है, ठीक है दोस्तों। तो जैसे हमने आप लोगों को वीडियो में दिखाया हूँ वैसे ही आप
कर सकते हो। ऐसे आप अगर करोगे तो आपका नॉइज़ बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। तो पहले हम इसको साइड में रख देते हैं दोस्तों। जितना भी काला था वो हमने साइड कर दिया है इसको। और अभी हम इसको अभी थोड़ा साफ़ करने की कोशिश करेंगे, लेकिन रोलर में आप ज़्यादा छेड़छाड़ मत कीजिए। अगर रोलर को ज़्यादा छेड़छाड़ करेंगे ना तो रोलर से जो प्रिंट आउट निकलेगा ना उसमें जो लाइंस आने शुरू हो जाएगा, प्रिंटिंग क्वालिटी ठीक नहीं रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए हम उसको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे। यहाँ पे हम इसको थोड़ा साफ़ करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मेन जो इंक ज़्यादा रहता है ना यहाँ पे ही रहता है, ज़्यादा इंक यहाँ पे ही जाम होता है। तो इसीलिए तो इसको अच्छी तरह से साफ़ करना है। आप हो सके तो थोड़ा टाइम ले लीजिए, लेकिन इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए। एयर भी आप लगा सकते हो, एयर करके भी आप जितना भी गंदगी है उसको साफ़ कर सकते हो। लेकिन जो कपड़ा आप यूज़ कर रहे हो ना वो कपड़ा आपको साफ़ कपड़े से ही इसको साफ़ करना है। ठीक है दोस्तों, तो इसको थोड़ा टाइम लेकर के हमने थोड़ा स्पीड बढ़ा दिया है, आप देखते रहिए। तो हमने जितना भी हो सके लास्ट तक, यानी कि 90% जो गंदगी है यहाँ पे यानी कि टोनर है उसको हमने रिमूव कर दिया लगभग। ठीक है, तो अभी आप देखिए कैसे ये निकल रहा है अंदर से, जितना भी पाउडर है यहाँ पे कैसे निकल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम थोड़ा बहुत जो कि निकालने की कोशिश किया है, लेकिन हमने थोड़ा इसको साफ़ कर दिया। जितना हो सके 90% साफ़ करने की कोशिश किया है और साफ़ हो चुका है ऑलरेडी। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका जो अंदर का ये जो सर्किट वाला पार्ट है इसको हम थोड़ा एयर लगा के इसको थोड़ा साफ़ करने की कोशिश करेंगे। अगर यहाँ पे भी कुछ अगर टोनर वगैरह लगा होगा ना तो काम ठीक से नहीं करेगा। तो अभी हमारा जो रोलर है ये रोलर को भी हम अच्छी तरह से साफ़ करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ज़्यादा छेड़छाड़ मत कीजिए इसको, ये ख़तरनाक चीज़ है। ठीक है, तो अभी हम इसको थोड़ा ऐसे ही साफ़ करते हैं ऊपर ऊपर करके, ज़्यादा डीपली साफ़ नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा डीपली करने से ये ख़राब भी हो सकता है। अभी देखिए ये टोटली साफ़ हो चुका है दोस्तों। 90% तो 100% साफ़ तो कर नहीं पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ब्रश हमने नहीं लगाया और ब्रश लगाने से ख़राब भी हो सकता है। तो इसलिए हमने जो इतना जो काली निकल गया है ना इसको हम थोड़ा साइड में रखेंगे और एक जो पेपर है नया पेपर लेकर के अभी हम इसको पूरा बॉक्स करने की यानी कि पूरा फिटिंग करने की कोशिश करेंगे, पहले जैसा था वैसे। तो आप भी ऐसे कर सकते हो। तो ये जो ढक्कन है ये ढक्कन को अभी हम लगाएंगे, साइड का ढक्कन लगाएंगे, और ये जो प्लेट है ये प्लेट भी जो मास्टर रोल है इसको भी हम लगाएंगे, अच्छी तरह से लगाने की कोशिश करेंगे और स्क्रू जो है वो पूरा टाइट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए थोड़ा वीडियो को फास्ट कर देते हैं। तो आप एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों। लास्ट में मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ प्रूफ करके कि साउंड जो कि है जो हमारा पहले नॉइस प्रॉब्लम था उसको हम अभी रिमूव करके आप लोगों को दिखा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो हमारा सर्किट वाला प्लेट है इसको भी हम अच्छी तरह से यहाँ पे लगाएंगे। तो दोनों ढक्कनों को अच्छी तरह से लगाने के बाद लॉक हो जाने के बाद ये जो हमारा कार्ट्रिज है अभी रेडी हो गया है अंदर जाने के लिए। कहाँ पे? HP प्रिंटर में। तो लेज़र प्रिंटर में लगभग लेज़र प्रिंटर में ये साउंड आता है। अगर हम रिफिलिंग करेंगे तो ये कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है, लेकिन घबराने की कोई दिक्कत वाला बात नहीं है दोस्तों। इसको अच्छी तरह से लगा दीजिएगा। अभी आप साउंड सुनिए, तो मैं आप लोगों को टेस्टिंग करके दिखा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों प्रिंटर रिलेटेड कोई भी सवाल हो बिल्कुल आप बेझिझक हमको कमेंट कर सकते हो, इसके रिगार्डिंग भी कमेंट कर सकते हो। तो अभी हमारा जो ये प्रिंटर है अभी ऑन हो चुका है दोस्तों। एक हम ब्लैंक पेज प्रिंटर निकाल करके आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे फेरी लो तो ना रिफिलिंग किया हुआ है इसीलिए ऐसा आ रहा है, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। तो अभी आप देखिए हम जो स्टार्ट बटन प्रेस करेंगे क्या ना तो दोस्तों पहले जो नॉइस था वो टोटली रिमूव हो चुका है। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।